नानी दादी के ज़माने से चलती आ रही इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक है, जिसे हम बनाना शुरू करते हैं। 1 कप मिल्क लेंगे, उसमें हाफ कप पानी डालेंगे। जब इसमें अच्छे से उबाल आ जाए तो इसके अंदर हम कुटी हुई काली मिर्च और जो है कुटी हुई दालचीनी और फिर इसमें अदरक ग्रेट करके आधा इंच का डालेंगे और ग्रेट करके हल्दी भी डालेंगे। ये फ्रेश हल्दी है। और फिर इसको डालने के बाद इसको अच्छे से हिलाएंगे। हिलाने के बाद इसमें अच्छे से उबाल आने देंगे। 1.5 कप वाला दूध का मिश्रण 1 कप तक का बच जाए तब इसे अच्छे से किसी छन्नी से छान लेंगे। और छानने के बाद इसके अंदर हम अपनी मनपसंद से ब्राउन शुगर या फिर हनी मिक्स करेंगे। मैंने यहाँ पर हनी लिया है। ये गोल्डन मिल्क तैयार है। आप इसे ठंडियों में गरम गरम सिप सिप करके पिए। ये गोल्डन मिल्क वाली रेसिपी आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें।